हेलो बच्चों, चलिए प्रश्न पढ़ते हैं। प्रश्न दिया है क्लोरोप्लास्ट तथा माइटोकॉन्ड्रिया को हम अर्ध स्वतः चालित कोशिकांग क्यों मानते हैं। तो इस प्रश्न में हमसे कारण पूछा गया है कि जो क्लोरोप्लास्ट तथा माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं उन्हें हम अर्ध स्वतः चालित कोशिकांग क्यों मानते हैं। तो इस प्रश्न की जो मुख्य अवधारणा है वह कारण बताने के विषय में है, और कारण किसके पीछे का बताना है, जो अर्ध अर्ध स्वतः स्वतः चालित चालित कोशिकांग है, इनके पीछे का कारण बताना है, यानी कि हम इन्हें अर्ध स्वतः चालित कोशिकांग क्यों कहते हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं अर्ध स्वतः चालित कोशिकांगों को कि ये क्या होते हैं। तो ऐसे कोशिकांग, ऐसे कोशिका के ऐसे अंग जो स्वयं से कार्य करने में क्या हो, स्वयं से कार्य करने में सक्षम हो, या स्वयं से कार्यरत कोशिकांग जो होते हैं उन्हें कहा जाता है अर्ध स्वतः चालित कोशिकांग। तो अब इसके पीछे का कारण जानते हैं कि इन्हें ऐसा क्यों कहा जाता है, केवल क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया को ही ऐसा क्यों कहा जाता है। तो इसके पीछे का कारण ये है, पहला कारण तो ये है कि इनके पास क्या होता है, अपना न्यूक्लिक अम्ल होता है, अपना खुद का क्या होता है, न्यूक्लिक अम्ल उपस्थित होता है इनमें। अर्थात न्यूक्लिक अम्ल का मतलब है यहाँ पर डीएनए अणु इनके पास खुद का उपस्थित होता है, कि इनके पास क्लोरोप्लास्ट तथा माइटोकॉन्ड्रिया के पास। वहीं दूसरा जो कारण है, दूसरा कारण यह है कि ये जो आवश्यक प्रोटीन होते हैं, आवश्यक प्रोटीन का निर्माण ये स्वयं करते हैं। आवश्यक प्रोटीन निर्माण क्या करते हैं, स्वयं करते हैं। हालांकि अधिकतर प्रोटीन केंद्रीय डीएनए तथा कोशिका द्रव्य राइबोसोम पर निर्भर रहते हैं, परंतु कुछ आवश्यक प्रोटीनों का निर्माण ये स्वयं से करते हैं। तीसरा जो कारण है, तीसरा यह है कि जो इनकी कला होती है वह कला होती है जीवाणु कला के समान। तो इस कारण से ये अपने आप में एक जीव की भांति कला को दिखाते हैं। तो यहाँ पर हमसे पूछे गए थे क्लोरोप्लास्ट तथा माइटोकॉन्ड्रिया को हम अर्ध स्वतः चालित कोशिकांग क्यों मानते हैं। ये इसलिए मानते हैं क्योंकि एक तो इनके पास अपना न्यूक्लिक अम्ल होता है, अर्थात अपना डीएनए अणु होता है, ये आवश्यक प्रोटीन का स्वयं निर्माण करते हैं, तथा इनकी कला जो होती है वो जीवाणु कला के समान होती है। मैं आशा करता हूँ आपके समझ में आया होगा। धन्यवाद।